गाइस, अगर आपके पास भी है कोई ऐसा बाइक जिसको आपने पार्किंग में लगा के छोड़ दिया है साल 2 साल से, या फिर अपने दोस्तों को दे दिया है यूज़ करने के लिए, या फिर अपने कहीं पे सीढ़ी के किनारे घर के आसपास कचरे में रख दिया है क्योंकि आप सोच रहे हैं कि वो अब किसी काम के लायक है नहीं, अगर आपके पास इंजन और सिर्फ चेसिस भी है ना, तो आज के बाद आप ये नहीं सोचोगे कि उस बाइक को मैं फेंक दूं या फिर कबाड़ी को दे दूं। अब वक्त आ चुका है उस बाइक को मार्केट में लाने का। अगर उस बाइक को आप मार्केट में लेके आओगे ना, तो गारंटी मेरी है कि वो दुनिया देखती रह जाएगी। 15,000 रुपये लगाओ, बाइक को कुछ भी बना लो यार। आप इतने कम पैसे में अपने बाइक को हार्ले डेविडसन बना लो, KTM बना लो, हायाबुसा बना लो, जो बनाना बनाओ। किसी भी सड़े हुए बाइक को आप बहुत ही खतरनाक स्पोर्ट बाइक मॉडिफाई कर सकते हैं यार, बहुत ही सस्ता है। आज मैं एक ऐसे ही बाइक को आपको दिखाने वाला हूं जो पहले कचरे में फेंका हुआ रहता था, किसी ने उसे उठाया, मॉडिफाई कराया, अब जो मार्केट में चलता है ना, तो लोग देखते रह जाते हैं। मैं जो इस बाइक को आपको दिखाऊंगा तो आपको शौक लगने वाला है। और हाँ, पिछले वीडियो का जो गिव अवे था कि जो विनर हुए हैं वो है अदनान, मिस्टर अदनान, जो कि दिल्ली के हैं। मैं उनसे मिलके मैं उनको गिव अवे दे दूंगा या फिर मैं उनको कुरियर कर दूंगा। और आज की इस वीडियो में भी गिव अवे होने वाला है, क्योंकि आज का ये वीडियो भी काफ़ी खास है। आज की इस वीडियो में गिव अवे जो होगा वो भी होगा एक JBL का ईयरफोन या फिर हेडफोन। आप अपने पसंद से मुझे बता देना अगर आप विनर होते हैं तो। बस करना कुछ भी नहीं है, आप कमेंट में आप कुछ भी लिखें अपने गाड़ी के बारे में या फिर कुछ भी एक अच्छा सा, जिसको मैं तो पसंद करूं ही, साथ साथ जो मेरे व्यूवर कमेंट करने के लिए आते हैं उनको अगर आपका कमेंट अच्छा लगेगा वो आपके कमेंट को लाइक करेंगे। अगर आपके कमेंट पे लाइक सबसे ज़्यादा होंगे तो आप विनर बन जाओगे, मैं आपको दे दूंगा। और कंफर्म है कि सबको मिलेगा, जिन जिन का कमेंट सबसे हाईएस्ट लाइक होगा उनको मिलेगा। पिछले वीडियो में भी यही था, मिस्टर अदनान के कमेंट पे लगभग 30 से ज़्यादा लाइक हैं, तो ऑब्वियसली वो विनर बन चुके हैं। उनसे जो कम है उनको भी मिल जाएगा। अगर आप दिल्ली से बाहर हो, किसी भी स्टेट में, कोलकाता, बिहार, झारखंड, कहीं भी हो, आप उड़ीसा, कहीं भी हो, अगर आपके पास सड़ी हुई बाइक है, सिर्फ इंजन बचा हुआ है, तो आप नीचे डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिलेगा, उस पर आप कॉल करो, वो आपके बाइक को घर से लेके आएंगे और आपको मॉडिफाई करा के आपके घर तक पहुंचा देंगे। कमेंट बॉक्स में अपने बाइक का मॉडल नंबर बता दें कि आपका बाइक कौन सा मॉडल है, कौन सा बाइक है, मैं आपको बता दूंगा कि आपके बाइक पे कितना खर्च पड़ता है। अगर ये वीडियो अच्छा लगता है तो इस वीडियो को लाइक कर दें, और अगर मेरी मेहनत आपको पसंद आती है तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ में घंटा यानी बेल आइकन दबा देना, ताकि अगला वीडियो और इस तरह का कोई भी वीडियो हो तो आप मिस ना कर पाओ। तो चलिए आज की इस वीडियो में देखते हैं, जो बाइक मैं दिखाने वाला हूँ काफ़ी ज़बरदस्त है। शुरू करें। आइए दोस्तों, मैं आपको बताता हूँ कि ये जो बाइक थी क्या थी पहले और क्या हमने इसको बनाया है, क्या क्या चेंजेस हमने इसमें करे हैं। अगर आपने गैस नहीं किया हो अभी तक तो मैं आपको बता दूं कि ये 2005 ओल्ड मॉडल थंडरबर्ड थी, और हमने अब जो इसको बाइक बना दिया है वो है एक बॉबर बाइक, जिसका हमने नाम रखा है द रेड नाइट। द रेड नाइट हमने इसका नाम रखा है। इसमें ब्रॉडर टायर पीछे लगाया गया है 130 का, 130 mm का टायर इसमें लगाए हैं जो कि कस्टम अलॉयज है। आगे की पीछे की 15 इंच का पीछे अलॉय लगाया हुआ है। आप देख सकते हो कस्टम मडगार्ड्स, कस्टम टैंक, कस्टम सीट। आगे भी हमने इसका टायर ट्यूबलेस किया है, चेंज किया है इसको। आप देखते हो कि इस पे एग्जॉस्ट पे कैसे हमने रैप लगाया हुआ है, और वर्दांची का कस्टम एग्जॉस्ट लगाया हुआ है। तो ये सारी जो छोटी छोटी चेंजेस हमने इस गाड़ी में किए हैं, इसको एक बहुत ही प्रीमियम लुक दे रहे हैं, अच्छा लुक दे रहे हैं, डिफरेंट लुक दे रहे हैं। और एक चीज़ जो हमने अभी इसमें लगानी है वो है इसकी ऑप्शनल सीट। हम आपको इसमें यहाँ पे एक ऑप्शनल सीट का भी जो है चांस देते हैं। यू कैन हैव एडिशनल सीट और यू कैन राइड इट एट 1 सीटर। तो ऑल सॉर्ट ऑफ थिंग्स आर पॉसिबल। एंड कोई भी शायद इसको गैस नहीं कर पाता इतनी ईजिली अगर वो इंजन पे इसके ध्यान ना दे कि 2005 मॉडल बाइक है, क्योंकि हमने इसको एक नया डिफरेंट लुक दे दिया है। और अगर आप भी चाहते हो कि आपकी बाइक इस तरह की मॉडिफिकेशन उस पर की जाए, बस आपने हमें फ़ोन करना है, हम आपकी बाइक को पिक करेंगे और उसको डिलीवर भी करेंगे। तो आप ऑल ओवर द वर्ल्ड यू कैन जस्ट गिव अस अ रिंग एंड वी कैन गेट योर बाइक मॉडिफाइड। Kids screaming in the cradles, profanities. I see the world through ice covered in ink and bleach. Cross out the ones who heard my cries and watched me weep. I love everything.
fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. Take my eyes open to force reality. Why can't you just let me eat my weight in glee? I live inside my own world of make-believe. Kids screaming